कफ सिरप से बच्चों की मौत के बाद एक्शन में केंद्र सरकार। केंद्रीय स्वास्थ्य सचिव ने राज्यों के अधिकारियों के साथ बैठक की। दवा की क्वालिटी को लेकर सख्ती। यूपी में भी कफ सिरप बैन। बिहार में समीक्षा के बाद बोले मुख्य चुनाव आयोग, 22 नवंबर से पहले हो जाएंगे चुनाव। हर बूथ की वेबकास्टिंग होगी। विपक्ष के आरोपों पर पलटवार। बोले एसआईआर सफल, पूरे देश में लागू होगा। पटना में बीजेपी चुनाव समिति की बैठक। एनडीए में सीट शेयरिंग फॉर्मूले पर सहमति के लिए धर्मेंद्र प्रधान ने लल्लन सिंह, जीतन राम मांझी और उपेंद्र कुशवाहा से की मुलाकात। ओडिशा के कटक में 24 घंटे के लिए इंटरनेट बंद। वीएचपी का कल बंद कटक का आह्वान। सीएम मांझी ने लोगों से शांति की अपील की। कल मूर्ति विसर्जन के दौरान झड़प हुई थी। बरेली में मौलाना तौकीर रजा के करीबी नफीस के बारात घर पर बुलडोजर चला। संभल में सरकारी जमीन पर बने अवैध निर्माण पर एक्शन। सूरत में भी करोड़ों की जमीन कब्जा मुक्त। पश्चिम बंगाल के दार्जिलिंग में बारिश और लैंडस्लाइड से भारी तबाही। लोहा पुल ढहा। अब तक 21 लोगों की जान गई। रेस्क्यू ऑपरेशन जारी। लैंडस्लाइड की वजह से कई सड़क बंद।